तो गाइस अब हम पार्क जा रहे हैं, इवनिंग हो गई है देखो। और हम पार्क जा रहे हैं, देखो पार्थिव देखो, पार्थिव सो लेट के जा रहा है। पार्थिव की गाड़ी मम्मी वो नीचे से है। चलो बंसी क्या हुआ नीचे से? ओके मैंने इसमें ब्रेक लगा दिया ताकि गिर नहीं जाए, ऊपर रखा था ना ये, तो मैंने ब्रेक लगा दिए थे। और बंसी का लेके आ रही पार्थिव को। बंसी का आराम से जाना, इधर रोड आती है तो बहुत रोड बनती है। ओके चलना आराम से, ठीक है। हाँ पार्थिव आओ आओ आओ, तो इधर टर्न लो टर्न लो टर्न लो टर्न लो टर्न लो टर्न लो, टर्न टर्न। ये देखो पार्क, आराम से धीरे धीरे। वैसे उसका यूज भी कर चुका है। ये बंसी मम्मी वैसे उसका यूज भी कर चुका है। हाँ और यूज आपको कर बाल चुका मत खाइए। है। ये पार्क है हमारे घर के पास का, कितना लोग यहाँ पे आएंगे। इधर ऊपर से नहीं बढ़े, नीचे चला, नीचे से नीचे से नीचे से नीचे से। आगे देख के साइकिल निकल रही है, चलो लग नहीं जाए किसी के। चलो रात से बारिश हो रही थी और चंडीगढ़ में। अब देखो पार्थिव भी जा रहा है सैर करने ठंड की। पार्थिव को क्या क्या देख रहा है बेटे, क्या लग रहा है ऐसा? हाँ क्यों भाई? वो नहीं बोल पाएगा बेटे, उसके माइक है वो बोल नहीं पाएगा, उसको आवाज नहीं आती है। पता है मुझे। ये देखो बच्चे खेल रहे बहुत सारे। ओ किक मार दी। ये देखो बंसी का इधर स्कूल भी है। ये मेरा स्कूल नहीं है, इसके पीछे तो है पता का है स्कूल। मुझे, पीछे ही है। ये देखो कितने सारे बच्चे हैं। ओके ये बंसी आई फ्रेंड है इतनी सारी, क्या खेल रहा है ये? कुछ ना कुछ खेल रहा है। और ये आया पार्थिव आ गया, बच्चा उसके पीछे पड़ जाएंगे तो सारे। गिर जाएगा वो तो सारे बच्चे। अरे बंसी का इन सब बच्चों ने पार्थिव को घेर लिया है। जितना मुझे परेशान करते हैं उतना इसका ही बदला लेगा। ऐसा कौन बोलता है भाई? बदला लेने वाली कौन सा बात है ये? क्यों भाई बदला कौन लेता है? कोई लेता बदला? नहीं लेता ना।